मैं कुमाऊं कमिश्नर जॉर्ज विलियम ट्रेल हूं और नैनीताल की खोज सबसे पहले मैंने करी जब 1823 में मैं पहली बार नैनीताल आया था। मैंने स्थानीय लोगों की धार्मिक आस्था का सम्मान करते हुए नैनीताल क्षेत्र की जानकारी को अंग्रेजों से सीक्रेट बनाकर रखा था। पी बैरन तो 1839 में नैनीताल आया और 18 नवंबर 1841 का श्रेय ले गया, जबकि मैंने तो नैनीताल 1823 में ही खोज लिया था। ताकि अंग्रेज लोग नैनीताल की धार्मिक पवित्रता और नैना देवी मंदिर को नुकसान न पहुंचा सकें, इसीलिए मैंने नैनीताल को अंग्रेजों से छुपा लिया था। जब मैं 1823 में पहली बार नैनीताल आया था तो यहाँ घना जंगल था और पहाड़ी लोग इस नैनी झील की पूजा करते थे। क्योंकि नैनीताल के स्थानीय निवासियों का मानना था कि नैनी झील वो स्थान है जहां माता सती की बाईं आंख गिरी थी। नैनीताल में उस समय नैना देवी मंदिर के अलावा कुछ नहीं था और ये मंदिर 1866 की बेल शॉप के बगल में था। आज तो नैनीताल में सैकड़ों बोटें चलती हैं, लेकिन 1823 के जमाने में नैनी झील इतनी पवित्र थी कि यहां बोट चलने का सवाल ही नहीं उठता था। जब अंग्रेजों को नैनीताल की जानकारी भी नहीं थी, तब भी कुछ पहाड़ी लोग नैनीताल में अपनी गाय भैंसों को चराने जाते थे और यह जगह घने जंगलों से घिरी थी। जब मुझे आसपास के पहाड़ी लोगों ने पहली बार नैनीताल दिखाया, तब यहाँ सिर्फ हिंदू लोग रहते थे और यहाँ सिर्फ नैना देवी मंदिर था, जिसका ढांचा बौद्ध शैली का था। अठारह सौ तेईस का नैनीताल बहुत सुंदर है। कभी कभी सोचता हूं कि इतनी सुंदर जगह को किसी की नजर न लग जाए। मैं 1816 से लेकर 1830 तक कुमाऊं कमिश्नर रहा, जहां मैंने संपूर्ण उत्तराखंड में डाक सेवा शुरू की। सरस्वती देवी, अब हम दूर रहने वाले लोगों को चिट्ठी लिखकर उनके हालचाल जान सकते हैं। वास्तव में सर जॉर्ज विलियम ट्रेल कितने अच्छे हैं। मैंने 1816 में अल्मोड़ा जेल बनवाया और 1821 में पौड़ी में जेल बनाई। इसके साथ साथ मैंने 1819 में पटवारी पद भी बनाया। मैंने 1822 में आबकारी विभाग भी बनाया और कुमाऊं को 26 परगनों में विभाजित किया। इसके अलावा 80 साला भूमि बंदोबस्त किया। कुमाऊं कमिश्नर सर जॉर्ज विलियम ट्रेल ने आबकारी विभाग बना लिया है, इसलिए अब हमें तस्करों, नशीली दवाइयों और अवैध चीजों का निरीक्षण करना होगा। मैं एडवर्ड गार्डनर के पश्चात दूसरा कुमाऊं कमिश्नर नियुक्त हुआ और मैंने ब्रिटिश प्रशासन के कानूनों को पूरे कुमाऊं क्षेत्र में प्रभावी रूप से चलाया। Gentlemen, we must address the urgent matter of these landslides. अठारह सौ तेईस का नैनीताल बहुत सुंदर है। कभी कभी सोचता हूं कि इतनी सुंदर जगह को किसी की नजर न लग जाए। दोस्तों, नैनीताल मानिया YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि यही YouTube चैनल और Facebook पेज आपको नैनीताल की पुरानी और ऐतिहासिक कहानियां बताते रहेगा। जब मैं 1823 में पहली बार नैनीताल आया था, तो यहाँ घना जंगल था और पहाड़ी लोग इस नैनी झील की पूजा करते थे।